It's time to experience something glorious. Unacademy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. Unacademy Combat is the most competitive gamified contest for GET till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GET deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GET challenge. Unacademy Combat. Register now. हाय गाइस, वेरी गुड आफ्टरनून एंड वेलकम टू आवर यूट्यूब लाइव सेशन। आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे अबाउट क्रैंक एंड स्लॉटेड क्विक रिटर्न मैकेनिज्म। एंड बहुत प्यारा मैकेनिज्म है, काफ़ी क्वेश्चंस देखे जाते हैं इस टॉपिक पे। तो स्टार्ट करने से पहले आई विल ब्रीफ अबाउट माई सेल्फ। आई एम आदित्य गुप्ता, ऑल इंडिया रैंक 5 इन द इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन ऑफ 2013। आई हैव वर्क विद इंडियन रेलवेज as an IAS officer in the Indian Railway Store Services. Have cracked all these PSUs in my very first attempt, and I have worked with HPCL as well, founder of an institute and teaching experience of more than 5 years. So this is all about me. And आइए start करते हैं आज का topic of discussion, crank and slotted quick return mechanism. क्रैंक एंड स्लॉटेड क्विक रिटर्न मैकेनिज्म की बात करें तो इट इज़ द थर्ड इन्वर्जन ऑफ द स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म। स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म का तीसरा इन्वर्जन है। एंड हियर वी हैव लिंक नंबर 3 एज द फिक्स्ड लिंक। यस, वी हैव अ लिंक विच ऑक्सीलेट्स।
right? A link which oscillates, a crank, and a slider. So this is what it is. This is link number 3. This is link number 2. This is link number 1. This is link number 4. Right? यहां पे अगर हम लोग बात करते हैं, this is the slotted link. Slotted link के अंदर एक slider है, link number 1, which is sliding. इसके आगे हम लोग एक arrangement लगाते हैं, this is another link. Yes, this could be a cutting tool. Very clear. So cutting tool जो है reciprocate करेगा. यहाँ पे अगर मैं mechanism में बात करूँ तो link number 2 is behaving as a crank. मतलब ये 360 degree घूमेगा. Link number 2 will rotate 360 degree. Yes. When link number 2 will rotate 360 degree and behave as a crank, link number 4 will oscillate. Link number 4 oscillate करेगा. As link number 4 will oscillate, the tool will reciprocate. The tool will reciprocate. Yes. And यहां पे जो forward stroke में time लगेगा, it will be more. And जो return stroke में time लगेगा, the return stroke will be fast. Yes. तो return stroke जो रहेगा वो फास्ट रहेगा, कम टाइम लगेगा. दैट इज व्हाई इट इज नोन एज अ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म. क्विकली रिटर्न करता है. तो जो फॉरवर्ड स्ट्रोक है उसमें होती है कटिंग स्लोली, है ना, स्लोली कटिंग होती है. और फिर खाली स्ट्रोक है टू रिटर्न, जो है वो फटाफट क्विकली इट रिटर्न्स बैक. यस, एंड दैट इज व्हाई इट इज नोन एज क्विक रिटर्न मैकेनिज्म. क्रैंक एंड स्लॉटेड इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे हमारे पास एक क्रैंक है, एक स्लॉटेड लिंक है, और इसकी मदद से हम लोग एक क्विक रिटर्न मैकेनिज्म बना रहे हैं. लिंक नंबर 3 इज फिक्स्ड. दिस इज द थर्ड इन्वर्जन ऑफ द स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म, राइट. लिंक नंबर 4 जो है ऑक्सीलेट करता है, और इसके जो एक्सट्रीम पोजिशंस होते हैं दे आर नोन एज द टॉगल पोजिशंस. सो द एक्सट्रीम पोजिशंस ऑफ लिंक नंबर 4, एक्सट्रीम लेफ्ट, एक्सट्रीम राइट, are known as the toggle positions. Clear? चलिए. So link number 4, जो slotted link है, वो अपने extreme positions को कब achieve करेगा? So link number 4 will achieve its extreme positions when the link number 2 is perpendicular to it. जब link number 2 link number 4 से perpendicular होगी तब वो अपने extreme positions पे जाता है. Yes, yes. Extreme left, extreme right. This is the fixed link, है ना. So ये हमारा जो crank है, it is rotating. यहां से ये rotating, rotating, rotating. So link number 2, the crank rotates, link number 3, link number 4, a slider bhi hai yahan pe, there is a slider as well, link number 1. So the link number 4, or slotted link will be at its extreme position when the crank
link number 2 is perpendicular to it. The link number 4 or the slotted link will be at its extreme position when the link number 2 is perpendicular to it. So, jab ye link number 2 hamari, the crank, when it is perpendicular to the slotted link, ye apni extreme position pe hoga. You can also feel this thing. कि आप मुझे बताइए कि जब ये 2 इस प्रकार से घूम रहा है, सो ये जो 4 नंबर लिंक है ये पास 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 इधर आएगा, राइट? 4 नंबर लिंक इधर जाएगा, राइट? 2 नंबर लिंक जब घूमते हुए पीछे अगर मैं लेके जाऊं तो ये 4 को पीछे की तरफ धकेलेगा, तब तक धकेल पाएगा जब तक 2 4 के परपेंडिकुलर ना हो जाए, उसके बाद नहीं धकेल पाएगा, राइट? उसके बाद इट विल नॉट बी पॉसिबल फॉर लिंक नंबर 2 टू push link number 4. So link number 4 will be at its extreme left position or extreme right position, which are known as the toggle positions, when link number 2 is perpendicular to it, right? Jab link number 2 apne is position se, jab link number 2 apne is position se, kaun si position? Is position se घूमते हुए इस पोजीशन तक आएगा, सो हमारा जो लिंक नंबर 4 है वो इधर से इधर जा रहा होगा, राइट? एंड इट विल बी टेकिंग अ फॉरवर्ड स्ट्रोक, है ना? यहां पे हो रहा है फॉरवर्ड स्ट्रोक, और ये जो एंगल क्रैंक ने घुमा, मैं बोलता हूं इट इज थीटा. जब लिंक नंबर 2 अपनी इस पोजीशन से इस पोजीशन तक आएगा, सो दिस विल बी रिटर्न स्ट्रोक, और इस एंगल को मैं बोलता हूं बीटा, राइट? सो थीटा करस्पॉन्ड्स टू द टाइम ऑफ फॉरवर्ड स्ट्रोक एंड बीटा करस्पॉन्ड्स टू द टाइम ऑफ बैकवर्ड स्ट्रोक. सो यहीं से आता है हमारा क्विक रिटर्न रेशियो. टाइम ऑफ फॉरवर्ड स्ट्रोक divided by time of return stroke is theta by beta, or the quick return ratio. Quick return ratio theta by beta is the time of forward stroke to the time of return stroke. From the geometry you can also see that theta plus beta ki jo value hai, it is 360 degree. Theta plus beta is 360 degree, है ना? Theta and beta both together forms 360 degree. Theta plus beta is 360 degree, right? If I look into this triangle, this right angle triangle, this right angle triangle, आइए देखते हैं. This is the fixed link. इसकी मैं कुछ लेंथ बोल देता हूं D. This is the crank. ये 90 डिग्री है. इसकी मैं कुछ लेंथ बोल देता हूं लेंथ ऑफ द क्रैंक R. एंड ये मेरा एंगल कितना हो गया, क्योंकि ऐसे दोनों ट्रायंगल्स मिला के बीटा था. दिस टोटल एंगल वॉज बीटा. सो ये एंगल हो गया मेरा बीटा बाय 2. So this angle over here is beta by 2. What is cos beta by 2? Cos beta by 2 will be base by hypotenuse R by D, और यहां से आ जाएगा beta by 2 will be cos inverse R by D. And अगर हम लोग beta चाहते हैं, 2 times cos inverse R by D, यहां से हमारा बीटा आ जाएगा, है ना? अगर बीटा आ जाएगा, so from this relationship थीटा आ जाएगा, और अगर थीटा और बीटा दोनों आ गए, so by this relationship quick return ratio आ जाएगा. So these are the three very simple relationships
और इसके बेसिस पे आप सारे क्वेश्चंस को करने में केपेबल रहेंगे ऑन द टॉपिक ऑफ क्विक रिटर्न रेशियो, टाइम ऑफ फॉरवर्ड स्ट्रोक टू टाइम ऑफ रिटर्न स्ट्रोक विच इज थीटा बाय बीटा, थीटा प्लस बीटा इज 360 डिग्री एंड कॉस बीटा बाय टू इज आर बाय डी, और बीटा बाय टू इज कॉस इनवर्स आर बाय डी और बीटा इज टू कॉस इनवर्स आर बाय डी। क्लियर? This is a GATE 2009 one mark question. A simple quick return mechanism. चलिए इस question को करने से पहले I'll just brief you about two new batches that are coming up on the Unacademy Plus platform. The batches are Batch Evolve, which is for GATE 2022. GATE 2022 के लिए batch है. This is a 1 year detailed batch. Yes, this is a 1 year detailed batch जो कि 22nd of February को start हुई है. इस batch में आपको इंडिया के biggest, topmost educators पढ़ाएंगे. They'll prepare you for GATE, ESE and other competitive examinations. ना सिर्फ entire theory will be covered in detail, but also with vast coverage of numericals, and you'll have a very strong command over mechanical engineering with this batch. एजुकेटर्स आर जितेंद्र सिंह गिल एक्स फैकल्टी मेड इजी, प्रवीण कुलकर्णी सर एक्स फैकल्टी मेड इजी, आकाश त्यागी एक्स फैकल्टी मेड इजी, देवेंद्र सिंह नेगी एक्सी ए आई आर वन, राजीव सिंह एक्स फैकल्टी एस अकेडमी एंड माई सेल्फ आदित्य गुप्ता ऑल इंडिया रैंक 5. यस, सो वेरी ब्यूटिफुल बैच, 1 year बैच फॉर गेट 2022. ना सिर्फ गेट बल्कि सारी एग्जाम्स आप इसके थ्रू क्रैक कर सकते हैं विद टॉप रैंक्स इवन. देन वी हैव अ बैच असेंट, दिस इज फॉर गेट 2023. दिस माय डियर इज अ 2 year डिटेल्ड बैच. राइट, यहां पे भी ये बैच भी 22nd ऑफ फरवरी को स्टार्ट हुआ है. एजुकेटर्स इन दिस बैच आर जितेंद्र सिंह गिल, प्रवीण कुलकर्णी सर, आकाश त्यागी, देवेंद्र सिंह नेगी, राजीव सिंह एंड माई सेल्फ. दोनों ही बैचेस बहुत शानदार बैचेस हैं. दोनों में ही इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स पढ़ाते हैं. दोनों में ही आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी सबके द्वारा. यू विल ऑल्सो गेट रिकॉर्डेड वीडियोस, यू विल ऑल्सो गेट वीकली एंड मेगा क्विजेस, यू विल गेट डाउट क्लियरिंग सेशंस. All of these, है ना? और examination से पहले what you get is revision batches and crash course. और ये सभी इसी में included है ना? ऐसा नहीं है कि exam से पहले crash course या revision batch के लिए आपको फिर से अलग से कुछ pay करना पड़ता है, या फिर doubt clearing sessions के लिए कुछ अलग से pay करना पड़ता है, या quizzes के लिए, या recorded videos के लिए, या किसी particular educators को ही limited access मिलता है यहाँ पे. नहीं, everything unlimited access to everything. हर चीज का unlimited access मिलता है. Right? So बहुत अच्छी opportunity है. और इन batches को access करने के लिए what you require is an Academy Plus subscription. 1 month से लेके 24 months के various durations के लिए an Academy subscriptions provide करता है. And स्टार्टिंग फ्रॉम 5500 टू 44,000. अगर मैं आपको एक कंपैरिजन दिखाता हूँ, ऑफलाइन में आप 1 year के लिए पे करते हैं कहीं ना कहीं 1 lakh की फीस, देन दिल्ली का रेंट, देन अदर एक्सपेंसेस, एंड व्हाट यू पे इज अप्रॉक्सीमेटली 2 to 2.5 lakh फॉर वन ईयर प्रोग्राम. यस, बट
अनअकैडमी प्लस उन्हीं एजुकेटर्स से पढ़ाता है। साथ में रिकॉर्डेड वीडियोस भी है, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी है, क्विजेज भी है, रिवीजन बैचेस, क्रैश कोर्सेज भी हैं, एवरीथिंग। और आप सिर्फ पे करते हैं 30,250 फॉर वन ईयर। एक्चुअली में आप 30,250 भी पे नहीं करोगे। जब आप सब्सक्राइब करने जाएं वो आपसे वहाँ पे कोड पूछेगा, यू अप्लाई कोड ESE5LIVE एंड अप्लाइंग कोड ESE5LIVE यू विल गेट अ डायरेक्ट 10% डिस्काउंट। दिस बिकम्स 27,225। सो 27,225 इज वॉट यू पे टू द प्लेटफॉर्म। ये पे करना है आपको, राइट? अपॉन द एप्लीकेशन ऑफ कोड ESE5LIVE आपको ये 10% डिस्काउंट मिलता है। ना सिर्फ इस पे 12 मंथ्स से पे, बल्कि सभी प्लान्स पे, 18 मंथ्स, 24 मंथ्स, 6 मंथ, 3 मंथ, 1 मंथ, कितना भी आप लेते हैं, यू कैन डेफिनेटली गो फॉर दिस कोड ESE5LIVE। वन मोर कार्तिक, हाय कार्तिक, क्या पूछना है? आपका मेकाट्रॉनिक इंजीनियरिंग है, कैन आई एलिजिबल फॉर गेट एंड ESE? बेटा ESE के लिए तो आपको मैकेनिकल से ही देना पड़ेगा। मतलब अगर आपका मैकेट्रॉनिक है तो आप ESE के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं, बट यू विल हैव टू गिव फ्रॉम द फोर स्ट्रीम्स जो कि ESE में दे सकते हैं। सो यू कैन गो फॉर मैकेनिकल इंजीनियरिंग फॉर ESE। और गेट भी अगर मैं बात करूँ तो गेट भी मेरे ख्याल से एलिजिबल हैं आप। बस वही है कि ज़्यादातर PSUs में आपको दिक्कत जाएगी। MTech करना चाहते हैं तो MTech के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगी, बट PSUs में यस, यू विल फेस प्रॉब्लम्स, है ना? PSUs में प्रॉब्लम रहेगी। सो माय डियर स्टूडेंट्स, अगर आप वैसे तो ये बहुत नॉमिनल प्राइस है ना, 27,000 फॉर वन ईयर, गिवन द है ना क्वालिटी ऑफ एजुकेटर्स, इट इज़ वेरी नॉमिनल। बट फिर भी अगर आप चाहें तो आप इसको EMI पे भी पे कर सकते हैं। आप पर मंथ पे कर दीजिए 27,000 को। आप फॉर एग्जांपल 12 मंथ की EMI पे जाते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 2,200 पर मंथ पे कर रहे हो। यू आर पेइंग अप्रॉक्सीमेटली 2,200 पर मंथ। पर मंथ इंडिया के बिगेस्ट एजुकेटर्स से पढ़ने के लिए, इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स से पढ़ने के लिए व्हाट यू आर पेइंग इज ओनली 2,200 पर मंथ। यहाँ पे आपको कोई एडिशनल चार्ज नहीं है EMI पे जाने पे। EMI में आप वही फीस को पे करते हैं, बस आपको EMI की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, फैसिलिटी मिल जाती है। एंड EMI अवेल करने के लिए यू नीड अ क्रेडिट कार्ड या फिर HDFC का डेबिट कार्ड, राइट? MTech तो फिर आप ब्रांच चूज कर सकते हो बेटा। MTech में कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, यू कैन गो एंड सिलेक्ट अ ब्रांच, है ना, जो भी आप स्ट्रीम में MTech करना चाह रहे हो, ठीक है? सो हम लोग इस क्वेश्चन की बात कर रहे थे। A simple quick return mechanism is shown in figure. The forward to return quick return ratio theta by beta quick return ratio is 2:1. If the radius of the crank is 125 mm r, the distance d fixed link के बीच का distance is, you need to find out, right? अगर यहां से हम लोग देखें थीटा इज बाय बीटा इज 2, तो थीटा को मैं लिख सकता हूं 2 बीटा। हमें पता है कि थीटा प्लस बीटा इज 360 डिग्रीज, सो थीटा विच इज 2 बीटा, तो 2 बीटा, सो बीटा आ जाएगा 120 डिग्री। वी ऑल्सो नो कॉस बीटा बाय 2 इज आर बाय डी, बीटा बाय 2 इज 60 डिग्री, तो कॉस 60 डिग्रीज इज आर बाय डी। cos 60 is 1 by 2 is equals to r 125 by d, यहां से d की वैल्यू आ जाएगी 250 mm, that's it,
बहुत सिंपली तरीके से हम लोगों ने 2009 का वन मार्क क्वेश्चन कर लिया। यू आर ए सेकेंड ईयर स्टूडेंट, कैन यू टेक प्लस कोर्स फॉर गेट? ऑफ कोर्स कार्तिक, यू कैन गो फॉर प्लस कोर्स फॉर गेट। एंड ज़्यादातर अभी सेकेंड ईयर के बच्चे ही कर रहे हैं, क्योंकि अब आप थर्ड ईयर में भी देने के लिए एलिजिबल हैं। अगर आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो यू कैन गो फॉर एसेंट बैच ऑफ 2023, राइट? एसेंट बैच ऑफ 2023 इज़ अ टू ईयर डिटेल्ड बैच, सो ये दो साल का डिटेल्ड बैच है। ऑफकोर्स करिए एंड डेफिनेटली आपको ट्रिमेंडस बेनिफिट मिलेगा। एंड ऑफकोर्स यू कैन गो फॉर मैकेनिकल इंजीनियरिंग एज योर है ना एग्जाम स्ट्रीम फॉर गेट एंड ईएससी एग्जामिनेशन, राइट? जब भी आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, अभी बैच खैर 22 फेब को ही नया बैच चालू हुआ है, अगर आप अभी करते हैं तो भी बहुत अच्छी बात है, यू विल नॉट मिस एनी ऑफ द टॉपिक एंड द टाइम। जब भी आप सब्सक्राइब करते हैं यू कैन यूज़ कोड ESC5LIVE टू अवेल द डिस्काउंट्स दैट अन अकेडमी ऑफर्स। टू ईयर प्रोग्राम, यू गो फॉर टू ईयर प्रोग्राम है ना, यू कैन गो फॉर टू ईयर प्रोग्राम। दोनों ही बैचेज इवॉल्व एंड एसेंड आर एक्सीलेंट, दोनों ही एक्सीलेंट है, बस एसेंट जो है टू ईयर के हिसाब से डिजाइन किया जा रहेगा एंड इवॉल्व जो है वन ईयर के हिसाब से डिसाइड किया जाएगा। बाकी एजुकेटर्स, क्वालिटी ऑफ कंटेंट, एवरीथिंग रिमेन्स द सेम। ठीक है, कुछ और जानना चाह रहे हैं? कार्तिक, कौन से कॉलेज से हो आप? लेट अस टेक क्वेश्चन नंबर 4 एज वेल। फॉर अ क्विक रिटर्न रेशियो या फॉर अ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म, द क्रैंक OA रोटेट्स क्लॉकवाइज यूनिफॉर्मली। OA क्रैंक की वैल्यू है 2 सेंटीमीटर, OO डैश फिक्स्ड लिंक की वैल्यू है 4 सेंटीमीटर। द रेशियो ऑफ द टाइम ऑफ फॉरवर्ड मोशन टू दैट ऑफ रिटर्न मोशन। बेटा वो एक बार अपने को नोटिफिकेशन चेक करना पड़ेगा। माय डियर कार्तिक, आपको ना इसरो का, DRDO का एक बार आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करिएगा, लास्ट ईयर के नोटिफिकेशंस होंगे, उस नोटिफिकेशन में आपको वहाँ पे एलिजिबिलिटी में पता लगेगा, राइट? है ना, तो वहाँ पे आप एक बार चेक करिए, राइट? कि वैष्णव विद्यापीठ इंदौर में है क्या? ये इंदौर वाला, इंदौर वाला, कहाँ पे? चलो तो ग्रेट यार, आई एम ऑल्सो फ्रॉम इंदौर, है ना, आई एम ऑल्सो फ्रॉम इंदौर, अच्छी बात है। कभी आप पर्सनली भी मिल सकते हैं वेन एवर यू फील फ्री, कुछ डिस्कस करना है तो। और इसके लिए आपको बेटा मैकाट्रॉनिक्स है, आपको वो देखना पड़ेगा इसरो और DRDO के नोटिफिकेशन में जाके एलिजिबिलिटी में कि कितना क्या लिखते हैं वो, राइट? एलिजिबिलिटी के बारे में कि वेदर यू कैन गिव इट फ्रॉम मैकेनिकल और नॉट, या आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं कि नहीं, क्या सीन रहता है, है ना? कई बार वो मैकेनिकल या इक्विवेलेंट ब्रांचेस लिखते हैं तो इट इज़ पॉसिबल, कई बार वो मेंशन कर देते हैं कि मैकाट्रॉनिक से आप दे सकते हो, सो वो एक बार देखना पड़ेगा। राइट सो आर एंड डी, यहां से अगर मैं बात करूं तो मेरे पास है कॉस बीटा बाय टू इज आर बाय डी, 2/4, 1/2, सो कॉस 60 डिग्री इज 1/2, तो बीटा बाय टू की वैल्यू 60 डिग्री हो गई, बीटा की वैल्यू 120 डिग्री हो गई। एज वी नो थीटा प्लस बीटा इज टू
360 डिग्रीज, सो थीटा की वैल्यू 240 डिग्रीज हो गई. एंड क्विक रिटर्न रेशियो, क्विक रिटर्न रेशियो एज वी नो इज थीटा बाय बीटा विच इज 240 बाय 120 विच इज 2. सो यहां से आंसर आता है क्विक रिटर्न रेशियो का 2. क्लियर है? सभी लोगों को? क्वेश्चन नंबर ये 2007 का 2 मार्क्स क्वेश्चन है. अ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म इज शोन. द क्रैंक ओएस इज ड्रिवन एट 2 रेवोल्यूशंस पर सेकेंड, ठीक है, इन काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन, नो प्रॉब्लम. द क्विक रिटर्न रेशियो इज 1/2. सो क्विक रिटर्न रेशियो माई डियर इज डिफाइंड एज थीटा बाय बीटा विच इज ग्रेटर देन 1. लेकिन अगर ये 1/2 दे रहा है तो एक्चुअली ये थीटा बाय बीटा नहीं दे रहा है, ये बीटा बाय थीटा दे रहा है आपको 1/2. सो ये आपको थोड़ा सा ये ध्यान देना पड़ेगा कि द वैल्यू गिवन टू यू इज मोर देन 1 और लेस देन 1. क्विक रिटर्न रेशियो थीटा बाय बीटा इज मोर देन 1, अगर वो लेस देन 1 है तो इट इज बीटा बाय थीटा. यहां से हमें मिलता है कि थीटा इज इक्वल्स टू 2 बीटा. एज वी नो थीटा प्लस बीटा इज 360 डिग्रीज, तो 2 बीटा प्लस बीटा इज इक्वल्स टू 360 डिग्रीज या बीटा इज इक्वल्स टू 120 डिग्री. बीटा 120 है, आप पुट करिए यहाँ पे, थीटा की वैल्यू आ जाएगी, ओ माय गॉड, है ना. यहाँ देखते हैं, थीटा प्लस बीटा इज 360 डिग्रीज, सो 2 बीटा प्लस बीटा इज 360 डिग्रीज, बीटा इज इक्वल्स टू 120 डिग्री. यहाँ आप पुट करेंगे तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी 240 डिग्रीज. राइट राइट. लेंथ ऑफ द क्रैंक निकालना है. एज वी नो कॉस बीटा बाय 2 इज आर बाय डी कॉस बीटा 120 बाय 2 60 डिग्रीज. आर जो हमें निकालना है, डी 500 हमें दिया हुआ है. कॉस 60 डिग्रीज 1/2 इज इक्वल्स टू आर बाय 500 एंड आर की वैल्यू 250 mm आ जाएगी. राइट. राइट. Is it clear? कोई डाउट है इसमें? सो माय डियर स्टूडेंट्स, हम लोगों ने आज बात करी क्विक रिटर्न रेशियो के बारे में. हम लोगों ने समझा व्हाट इज क्रैंक एंड स्लॉटेड क्विक रिटर्न मैकेनिज्म एंड व्हाई इट इज नोन एज अ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म. Then how do we calculate the quick return ratio? What are the various relationships between theta and beta and the relationship between cos beta by 2 and R and D? आज के लिए इतना ही रखते हैं. And as I said, 2 new batches which have already started on the 22nd of February. अभी 2-3 दिन पहले कर लो, best है, do not wait. And जब भी आप subscribe करते हैं, do use code ESC5LIFE. चलो, थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू सो मच, बाय बाय, विश यू ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द अपकमिंग एग्जामिनेशंस, बाय.